Hey guys, what are you doing? Welcome back to another video and Assalamualaikum. Thanks for watching the last video. And this is the Valog and Pubg Mobile lite video. What a check and dinner. Thanks so much. Subscribe. और फिटनेस बोर्ड आए चलो देखते हैं जहाँ पे वीडियो देखना होता है कि अब बोट आएंगे। पहले मेरे ख्याल से 2 प्लेयर आएंगे लेकिन वो भी कुछ नहीं करेंगे। और यहाँ पे हमें मिल जाती है कैम और ये पेन मिल जाता है और इसके बाद UMP9 और यार इसकी एमो तो उठा दो भाई, ग्रेट। एंड और यहाँ पे आएगा एक बंदा, चलो पहले उठा लें एमो। ये देखो आगे आगे पीछे से फिनिश करो जल्दी से। फिनिश होते ही वो राइट साइड पे आएगा और बंदा ये वो खत्म करना पड़ेगा। और इसके साथ ही ये लूट करें, थोड़ी सी नॉक तो हो गया वो। चलो जी थैंक्स सो मच। Enemy down. Enemy down. अगर वीडियो पसंद आई है तो भाई चैनल को कर दो सब्सक्राइब और वीडियो को कर दो लाइक। थैंक्स सो मच। यहाँ एक बंदा बहुत तंग कर रहा था, देखते हैं सारे को मार देंगे इसी तरह। और अब इधर से तो निकल जाना है हमारे चिकन डिनर, क्योंकि यहाँ एक बोट आएगा लेकिन मुझे हेडशॉट पड़ेगा यहाँ पे, बहुत खतरनाक। तो गाइस चिकन डिनर तो हो गया और अब आप कीजिए एक साउंड को एंजॉय और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को कर दो सब्सक्राइब। थैंक यू सो मच।